तो हाय गाइस, कैसे आप सभी लोग। वेलकम टू माय न्यू वीडियो। तो आज गाइस आज हम करने जा रहे हैं लॉन वुल्फ ने नो इंटरनेट प्रैंक। तो आप लोग कैसे मुझे बताएं। अभी हम पहले दो राउंड ऐसे लास्ट तक ना नो इंटरनेट प्रैंक करेंगे, फिर कम बैक करेंगे। फिर आप ऐसे रेट करना कमेंट में कि कैसा था। सही है, चलिए यहाँ पे स्टार्ट हो गया। यहाँ पे मैं 4 फिंगर लगाइए, जल्दी से अपनी 2 फिंगर लगा ले। तो ये तो मैं ऐसी प्रैक्टिस करता हूँ, इसलिए मैं बहुत ज़्यादा लोगों को देखा है कि ना वो लोग ना कि 4 फिंगर खेलते, तभी मैंने कहा मैं भी करूँगा। चलो अभी देखते हैं, सामने सही बंदे लग रहे हैं, लेकिन क्या पता अब कैसे होंगे। चलो अभी ये मर गए हैं, अभी मेरा भाई भी अभी मर जाएगा। ये अभी ताना ले रहा है वो, उसका लगा नहीं ताना, दूसरे ने मार दिया। चलो भाई अभी दूसरा राउंड होएगा। अब चलो हो गया। अब देखते हैं कि अब ये लोग कैसे। अभी भी मेरे ख्याल से निशाना लेके ही मारेंगे, मैं सीधा खड़ा हो जाता हूँ। चलो भाई अभी आ रहे हैं वो लोग आगे। ये मार दिया, अब दूसरे वाला भी मारेगा जैसे पहले हुआ था। ये मार दिया। अब वहाँ पे अब देखते हैं यार, नोट तो नहीं दिखा रहे, शुक्र है, वरना फिर ऐसे तब चढ़ जाती है बड़ी गंदी वाली। वैसे आप लोग कमेंट्स में बताना आपका फेवरेट यूट्यूबर कौन सा है। सही है, चलो भाई अभी यहीं पे अब तो क्या कर सकते हैं। तो फिर अब यही खड़े रहते हैं थोड़ी देर तक, जब तक ये ऐसे है। चलो अभी आ ही रहे होंगे वो लोग। लो आ गए, एक को मार दिया, मेरे को भी मार दिया। हो गया। चलो अब इसके अगला राउंड है, अब देखते हैं। अभी आ रहे होंगे ये लोग भी। आगे अब मेरे को भी मार दिया। उसके साथ ही ने उसे ग्लू होल में बंद कर दिया किल के चक्कर में। देख लो किल का क्या चल रहा है अभी फ़िलहाल। अभी अब देखें मेरी गेम प्ले। आज अब इनको बताएंगे ना असल कमबैक करके। चलो भाई डेजर्ट ले ली, AK-47 भी ले ली, MP5 भी। अब इन्हें बताते हैं। चलो और आप लोग मेरी वीडियो को सपोर्ट भी किया करो गाइस। चलो चलते हैं आगे। वैसे मेरे को ये भी बताना कमेंट्स में, वैसे मैं ज़्यादा कह रहा हूँ कि इसलिए आप इतनी ज़्यादा चीज़ें कमेंट्स में लिख नहीं पाओगे, कहोगे कि ऐसी ही है, मज़ा नहीं आ रहा है इसके कंटेंट देखने में। तो प्लीज़ यार सपोर्ट करो। और वो क्या कह रहा था, भूल जाता है एक तो बंदा। और मेरे को सब्सक्राइब भी लाजमी करो, जो भी देखे वीडियो सब्सक्राइब लाजमी करे, इसलिए मैं छोटा यूट्यूबर हूँ, मेरे को ज़रूरत है आप लोग के सब्सक्राइब की। क्या भाई ये तो बाहर ही आ गया। और ये कमेंट में सारे छोटे यूट्यूबर्स जो मेरी तरह है ना न्यू स्टार्टिंग, अपना नाम जैसे कमेंट करना, मैं आप सबके भी चैनल को सब्सक्राइब करूँगा। सही है, इसमें आप लोग का ही फ़ायदा। आप में लोग मेरे को सब्सक्राइब करो, मैं आपको करूँगा। आप सब भी छोटे हो गए, मैं भी ऐसे ही, आप लोग करो मैं भी आप लोग को सब्सक्राइब करूँगा। ये पहला राउंड तो हम जीत गए। चलो अभी अगला राउंड हो गया हमारा, सेकंड राउंड का तो लास्ट राउंड है। एक भी राउंड हार गए तो मसला बन जाएगा। चलो जा रहे, आप आ गया मैं हेड मारना था, मेरे भाई ने उसे हेड मार दिया। अब इससे मैं देखते हैं बॉडी मारूंगा या क्या करता हूँ। आजा आजा आजा, ये मारा। चलो भाई आप लोग जल्दी से मेरे 50 सब्सक्राइबर करवा दो, फिर मैं लाइव आया करूँगा, लाइव रैंक पुश किया करूँगा।
चलो ओए हाय MG40 आ गई। अब तो सीधा रश होएगा। चलो चलो ये आगे ये यार किल चुरा लिए। इसे तो मैं ही मारूंगा। आजा बेटे आजा आजा। अबे ये ग्लू वॉल लगा दी। कोई बात नहीं, मैं मैडी मार लेता हूँ जल्दी से। यार ग्लू वॉल टूट जा जल्दी जल्दी। बल्कि मैडी मारना सही है। तो चला अब जाता हूँ बाहर, देखते किसका किल होता है। मुझे तो लग रहा है मेरा भाई ये चोर है, वही चुरा लेगा। नंबर का चोर है। मैं तो मर गया। अब्दुल्ला करे मेरा भाई निकाल ले, वरना फिर सारा ऐसे ही जाना है। चल भाई जल्दी निकाल ले यार। ये मार मार मार। ये बात, शाबाश बेटे। चलो आ गया अब तो। अभी ना मैं छोटा यूट्यूबर हूँ, मेरे को ना अपनी वॉइस नहीं रिकॉर्ड करनी आती। मैं बड़े यूट्यूबर्स को देखता हूँ, उनके पास माइक होता है, अच्छी डिवाइसेस होती है गेम प्ले के लिए, लेकिन मैं ठहरा गरीब, मेरे पास कहाँ ही होगा। चलो अभी ग्रेनेड मारते खुद ही आ जाएगा। भाई मेरा भाई तो मर गया नुबड़ा। कौन कौन अपने भाई को नुबड़ा बोलता है बताओ। हाँ मैं तो बोलता हूँ। एक राउंड तो अगर उसकी भी गलती नहीं, मेरी गलती से मरेगा ना, मैं ही उसे नुबड़ा बोलता हूँ। चलो भाई ये मार दिया, निकल गया। अब ये लास्ट राउंड होएगा अगला। चलो अब ये वाला राउंड में निकालने करेंगे। नहीं निकला तो देखेंगे, निकल जाएगा तो मज़ा आ जाएगा। और आप लोग मुझे ये भी बताना कमेंट्स में, इसलिए कुछ लोग होते हैं, कुछ लोग अलग अलग कमेंट्स करते हैं, बताना कि आप लोग का वैसे व्लॉग्स का शौक़ है। इसलिए मेरे को व्लॉगिंग का थोड़ा बहुत शौक़ आ रहा है। मैं सोच रहा हूँ अपना व्लॉगिंग चैनल बनाऊँ, तो आप लोग बताना, ठीक है। चलो आप लोग ये मत समझना कि बंदा है कह रहा है अलग अलग ऐसे कर रहा है, तभी फिर भी। चलो भाई गेम ख़त्म हो गई, मज़ा आ गया। देखा मेरी गेम प्ले हम दोनों की। हारे हुए मैच को जो भी जाते हैं हम लोग जितवा देते हैं। चलो गाइस अब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़, बाय।